हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चैलेंज, जिसका नाम हम लोग ने इसका नाम हम लोग ने रोल दिया है। ठीक है, इसको बेसिकली नली नली बोलते हैं करके। तो आज का हमारा चैलेंज यही है, और ये पूरा मिला के पूरा हमारे पास 250 है, 250 है पूरा दोनों का मिला के। मतलब समझ लो 125 मेरे पास है और 125 इनके पास है। और ये पूरा मिला के मतलब हमको 5 मिनट तक का कॉम्पिटिशन रखना है। तो हम लोग 5 मिनट तक स्टॉप वॉच रखेंगे और ये हमको 5 मिनट तक खाना है। जिसके में बचा ज़्यादा वो आज का लूज़र रहेगा, और जिसके में कम बचा वो विनर रहेगा। तो पनिशमेंट हम लोग ने रखा है, तो हम आपको वीडियो के एंड में बताएंगे। तो चलिए आज का कॉम्पिटिशन स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइस, आज का कॉम्पिटिशन स्टार्ट करते हैं। ये टाइमर मैंने भी रखा अपना, हम लोग के पास भी है टाइमर, ताकि हम लोग भी पता चले 5 मिनट में ख़त्म करना है हम लोग को पूरा। तो चलिए आज का कॉम्पिटिशन स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट। तो गाइस हमने ख़त्म कर लिया है। अभी देखते हैं कितना बचा है, किसका काउंट है, किसके में ज़्यादा है तो वही लूज़र रहेगा, और जिसके में कम है वो विनर रहेगा। चलिए काउंट करते हैं।
तो गाइस मेरे में 74 बचा है और इनके में 78 बचा है। तो आज का विनर मैं ही हुआ और ये हार चुके हैं। तो चलिए पनिशमेंट रेडी करते हैं हम लोग, तब तक आते हैं। तो आगे हम लोग अपने पनिशमेंट के साथ गाइस। तो पनिशमेंट में ये हम लोग ने 4 ये रखा है, मतलब वही रोल जो नल्ली बोलते हैं, और ये अदरक थोड़े, ये अदरक और ये स्प्राइट। तो बेसिकली क्या करने वाले हैं देख लीजिए। ये स्प्राइट लिया है, इसमें थोड़ा ये कर देंगे। आप हो गया ना? तो और ये गाइस ये चीज़ें मिक्स करेंगे और इनको एक खाना है। देखो कैसा हो रहा है, ये लो चलिए देखते खा पाते कि नहीं। ये हम लोग ने ऐसे जस्ट तैयार कर दिया ऐसे। मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है यार। एकटा और अदरक मिक्स कर देना चाहिए था। गाइस इन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो आज का पनिशमेंट यहीं पे ओवर होता है। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और कुछ बोलना चाहेंगे, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिए। अगर नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कीजिए। मिलते हैं हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो जस्ट हम लोग लाने वाले हैं अभी वापस, क्योंकि हमारा ये बीच में हो गया था प्रॉब्लम, तो इसकी वजह से थोड़ा लेट अपलोड हुआ ये वीडियो। तो हम लोग जल्द से जल्द अपलोड करेंगे, थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा नेक्स्ट वाला। तो और पनिशमेंट भी भारी होगा, क्योंकि पनिशमेंट हम लोगों ने सोचा थोड़ा अलग करने के लिए। तो मिलते हैं हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।